वेलकम टू इरफान डेयरी फार्म। आज देखिए बकरियां बताने वाला हूँ, एंड तक बने रहिए आप लोग। डिटेल और प्राइजेस बताऊंगा। मेरा लोकेशन आएगा हाफिज़ बाबा नगर, सी ब्लॉक, हरमाइन मस्जिद। घर पे सेटअप है देखिए। सो में पहले एक बीटल का नर बच्चा है अपने पास, अदंत है देखिए, दांत ने लगाया, माशाल्लाह शानदार खूबसूरत, ज़ीरो कटिंग पे है। बीटल में है देखिए, क्वालिटी वाइट आँखों में है, खूबसूरत मेल बच्चा है, अच्छी क्वालिटी में है देखिए, अदंत है। इसके लाइव वेट की बात करें तो ये 25 से 28 किलो लाइव वेट आता। माशाल्लाह शानदार हेवी डबल बोन में है, अदंत है अभी। इसका प्राइस रहेगा 14,500 रुपये। 14,500 में देंगे। चलिए, और एक मुंडे में सोजत बकरी है देखिए, अदंत पाठ है। ये भी 3 से 3.5 महीने की कंफर्म गाभन रहेंगी देखिए। ये भी पाठ वाइट है, पूरी टोटली वाइट है, खूबसूरत पाठ है देखिए। इसका प्राइस रहेगा 9,500 रुपये। 9,500 रुपये इसका प्राइस रहेगा। नेक्स्ट में देखिए, और एक जोड़ा है, माशाल्लाह मेल फीमेल जोड़ा रहने वाला है। ये अच्छी क्वालिटी में जोड़ा है देखिए, बीटलिच है, वाइट आँखों में है। ये भी क्वालिटी देख सकते हैं आप लोग, माशाल्लाह। ये भी अदंत है, 6 से 7 महीने के बच्चे रहेंगे देखिए। ये सामने का मेल बच्चा है, शानदार खूबसूरत है देखिए, जोड़ा है, मेल बच्चा है। ये सामने का, पीछे की फीमेल पार्ट है देखिए, 6 से 7 महीने के रहेंगे, वाइट आँखों में है देखिए। और जहाँ तक ट्रेन की फैसिलिटी है वहाँ तक ट्रांसपोर्ट भी कर दूँगा। फीमेल पार्ट है देखिए, माशाल्लाह शानदार खूबसूरत पार्ट है, अच्छी है देखिए। ये जोड़े का रेट रहेगा 21,500 रुपये। जोड़े का प्राइस रहेगा 21,500 रुपये। नेक्स्ट में ये मेंढी है देखिए, माशाल्लाह की मेंढी आ रही, जेट ब्लैक हो गए, वाइट पैचेस है, खूबसूरत है। ये भी देखिए 4.5-5 महीने की मेंढी रहेंगी। इसका प्राइस रहेगा 5,500 रुपये। और एक नासी कलर में, ये भी बीटल की पार्ट है देखिए, खूबसूरत, चारे चुन्नी पे हर चीज़ पे सेट है। 3 से 3.5 महीने की पार्ट रहेंगी। 3,500 रुपये इसका प्राइस रहेगा। ये पार्ट का अच्छी पार्ट है देखिए। नेक्स्ट में देखिए मेल देखिए, माशाल्लाह बहुत शानदार। नेक्स्ट में और एक पार्ट है देखिए, ये भी बॉटल फिटिंग, चारे चुन्नी पे हर चीज़ पे सेट है देखिए। इसका प्राइस रहेगा 3,000 रुपये। देखिए, एक मक्का चीना में बकरी है, माशाल्लाह शानदार खूबसूरत मक्खी देखिए, शानदार मक्खी में है, खूबसूरत है, मुंडे में है देखिए। ये 3.5 महीने की गाभन रहेंगी। 10,500 रुपये इसका प्राइस रहेगा। और एक देसी में पार्ट है, वो भी बताऊंगा, माशाल्लाह शानदार खूबसूरत दे। ये हाइट लंगर अच्छी है बकरी की। 10,500 रुपये इसका प्राइस रहेगा देखिए, क्वालिटी शानदार। देखिए पार्ट, माशाल्लाह हिरन के जैसी पार्ट है देखिए, खूबसूरत। 3 से 3.5 महीने की पार्ट रहेंगी। 3,500 रुपये इसका प्राइस रहेगा। फीमेल पार्ट है देखिए, खूबसूरत पार्ट है।